हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वेलकम बैक। सॉरी, ये तो मेरी पहली वीडियो है। सॉरी। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं लॉजिटेक की तरफ से आने वाले कीबोर्ड K120 की। जैसे कि आप स्पेसिफिकेशन देख सकते हैं इसकी। ओह, ये सस्ते सिनेमैटिक के मजे लो। ये K120 प्लग एंड प्ले वाला सिस्टम है, इसमें कोई वायरलेस नहीं है। सॉरी फॉर कैमरा क्वालिटी। ये मेरा Redmi 7A से मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ अभी। और ये टैग बर्तन बनने की कोशिश। एक हाथ से मैंने कैमरा पकड़ रखा है लेकिन करे जा रहा हूँ। हाथ चल नहीं रहा है, ध्यान नहीं दे रहा। कैमरे पे ध्यान दूँ या फिर कि वो कटर पे ध्यान दूँ, समझ ही नहीं आ रहा कुछ। ये फिर से। ओहो, वाह वाह, फील लेते हो हम इसकी। फील लेंगे भी, देखना। ओहो, जो नई पैकेजिंग की पन्नी होती है ना, उसकी साउंड ही अलग होती है। और यहाँ पे आपको एक USB जैक देखने को मिलता है। काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी है इसकी। ओहो, एक चिट्ठी मिली है, लगता है बहुत इम्पोर्टेंट चिट्ठी है। पढ़ के देखते हैं। कैमरा तो दिख नहीं रहा होगा, बट इंडोनेशिया लिखा हुआ है। लगता है बहुत इम्पोर्टेंट, आप पढ़ लो। मुझे लगती है कि इम्पोर्टेंट है ये। पक यहाँ से। और ये मेरा पुराना कीबोर्ड, डेल की तरफ से आने वाला पुराना कीबोर्ड। ये भी सही चल रहा था, बस के बटन में कुछ दिक्कत हो रही थी। जैसे कि R and T में दिक्कत हो रही थी इसके, और एंटर प्रेस नहीं हो रहा था। और मेरा माउस भी लॉजिटेक का है। मीम्स देखते हो? मीम्स उसमें होता है ना, एक बुड्ढा आता है, मैं अपने पुराने वाले कीबोर्ड से हो रहा था, चला जा। हाँ। एक हाथ से कैमरा पकड़ रखा है और एक हाथ से खोल रहा हूँ। कैमरा क्या, फ़ोन पकड़ रखा है। इसकी जो कॉर्ड है वो भी बहुत प्रीमियम है और लेंथ भी इसकी अच्छी खासी है। ये फिर से सस्ता सिनेमैटिक्स। ये पीछे प्लग कर रहा हूँ मैं इसमें, और ये कनेक्ट हो चुका है। अब जरा लुक देखो। ओह, बस मेरे सिस्टम में बस CPU की कमी है एक अच्छे से, जिससे मैं एडिटिंग कर सकूँ, क्योंकि मैं फ़ोन में एडिटिंग कर रहा हूँ। ये कीबोर्ड चल चुका है अपना।